वैलेंटाइन डे क्या होता है वैलेंटाइन डे आप जानते हैं सुनिए वैलेंटाइन डे क्यों मनाया जाता है रोम में किंग क्लैडिस टू के जमाने में एक पादरी रहा करता था एक फादर रहा करता था जिसे लोग सेंट वैलेंटाइन कहा करते थे ये उस दौर का वाकया है जिसे आप थर्ड सेंचुरी एडी कहते हैं ये वो शख्स था जो हुकूमत के खिलाफ उस हुकूमत के सिपाहियों की शादियां करवाता था तो बादशाह क्लैडिस को इस पर बहुत गुस्सा आया उसके मुल्क के कानून को तोड़ने पर बादशाह क्लैडिस ने उसे जेल में डाल दिया एक ऐसा बदमिजाज आदमी था जो मजाजी इश्क आशफी बेहाई इन बातों में मुबतला था जब इसे जेल में डाल दिया तो उसने उसी जेल के जेलर की बेटी से आशिकी की उसे अपने इश्क के झांसे में फंसाया और उसके साथ एक नाजायज रिश्ता कायम किया उस जेलर की बेटी इस वैलेंटाइन की दीवानी हो गई और रोजाना चोरी-छुपे इससे मिलने के लिए आती और अपने साथ एक लाल गुलाब लिए अपने उस नाजायज महबूब से मिलने के लिए आती यहां तक कि उसने इस औरत को इतना दीवाना बना दिया था कि उसने अपना मजहब छोड़कर इस पादरी के मजहब को को कबूल कर लिया था जब ये बात इसके बाप उस जेलर को पता चली, इसने उसके से कहा कि जिसे हमने जेल में बंद किया था सजा दी थी ये सोच करके ये बदल जाएगा लेकिन उसी ने हमारे साथ धोखा किया और मेरी ही बेटी को अपने प्रेम जाल में फंसा लिया बादशाह को इस बात पर बड़ा गुस्सा आया और बादशाह ने उसे फांसी की सजा दी जब फांसी की सजा का ऐलान हुआ तो उसकी माशूखा रोने लगी उस वक्त इस वैलेंटाइन ने उसके नाम पर एक कार्ड बनाया और उसे लिखकर भेजा कि तुम्हारा वैलेंटाइन बिलाखिर 14 फ़रवरी को उसे फांसी दे दी गई और वो मर गया यह वाकया थर्ड सेंचुरी का है लेकिन आप जानते हैं ट्वेल्थ सेंचुरी तक किसी ने भी वैलेंटाइन डे इस तरह नहीं मनाया था सेंचुरी में फिर इन्हीं क्रिश्चियंस ने, ने इन नसरानियों ने एक साजिश चली सोचा कि मुसलमानों को इस वैलेंटाइन के धोखे में डाला जाए अपने उस पादरी के मरने के दिन को मनाया जाए अपने उस पादरी के फांसी के दिन को मनाया जाए उसका नाम उस पादरी से जुड़ा दें और उसको वैलेंटाइन डे कहा जाए आप सब लोग इंग्लिश से अच्छी तरह वाकिफ हैं जब कोई चीज किसी से मंसूब हो जाती है किसी से जुड़ जाती है तो उसके साथ एपोस्ट्रोफी एस लगाया जाता है अब आप इस वैलेंटाइन डे के नाम पे गौर करें इसे जो आम कहा जाता है ये वैलेंटाइन डे है हकीकत में जो इसका प्रनाउंसिएशन है वो है वैलेंटाइंस डे ये एक वैलेंटाइन वाला दिन है और उस बदबخت की मौत को लोग मना रहे हैं किस तरह से मना रहे हैं बेहयाई को आम करते हुए अपनी हया को छोड़ते हुए नाजायज रिश्ते नाजायज मोहब्बतें और नाजायज तालुक के साथ इस दिन को मनाया जा रहा है जिस तरह वो दीवानी उसके लिए गुलाब लेके जाया करती थी आज भी नावाकिफ और गाफिल लोग अपने महबूबों के लिए गुलाब लेकर निकल रहे हैं क्या हो गया है हमें कि जिस तरह वैलेंटाइन ने इस नाजायज रिश्ते के लिए अपनी महबूबा के लिए कार्ड बनाया आज इसी तरह इश्क में पड़े हुए बेकार आशिकों ने अपनी महबूबाओं को कार्ड के तोहफे देना शुरू गुलाब के तोहफे देना शुरू कर दिए हम कहा जा रहे हैं हमें क्या हो गया एक पादरी का दिन मना रहे हैं। जिसने गुनाहों को आम किया हम आज उसकी याद मना रहे हैं। अरे हम मोहब्बत करते जरूर मोहब्बत करते इंसान के दिल में अल्लाह ने मोहब्बत का जज्बा रखा जरूर है हम मोहब्बत करते लेकिन उससे मोहब्बत करते कि जिसकी मोहब्बत के लिए हमारे सीनों में दिल रखा गया जिसने कहा कि तुम मोमिन हो नहीं सकते जब तक कि मुझसे मोहब्बत ना कर लो हम मोमिन होने की खातिर अपने महबूब नबी से मोहब्बत करते उसके असहाब से मोहब्बत करते अल्लाह वालों से मोहब्बत करते इस दीन से मोहब्बत करते कुरआन से मोहब्बत करते आहदीस से मोहब्बत करते अखवाल जरीन से मोहब्बत करते मोहब्बत करने के लिए बहुत दरवाज़े खुले थे हमारे लिए लेकिन हमने कौन से दरवाजे को पसंद किया वो दरवाज़ा जो एक पादरी का था वो दरवाज़ा जो जहन्नम की तरफ ले जाने वाला है वो दरवाज़ा जो अल्लाह और उसके रसूल को नाराज करने वाला है अभी भी वक्त है मेरे नौजवान भाइयों बहनों तोबा कर लो तोबा कर लो अल्लाह ताला रहीम है वो माफ़ कर देगा ये वैलेंटाइन डे मनाने से तोबा कर लीजिए ये सेंट वैलेंटाइन हमारी कोई मदद नहीं कर सकता बस आप तक ये पैगाम पहुंचाना चाह रहा था कि आप समझें कि ये एक नसरानियों की क्रिश्चियंस की साजिश है वो मुसलमानों में बेहयाई को राइज करना चाह रहे हैं वो मुसलमानों में हया को ख़त्म करना चाह रहे हैं बल्कि सही बात बताऊं, वो तुम्हें तुम्हारे दीन से तुम्हारे नबी से तुम्हारे खुदा से तुम्हें दूर करना चाहते